और ऊपर भी। जी बिल्कुल। और ये सबसे ऊपर वाले कौन से बर्ड हैं? ये भैयान बिलू 2 की पेयरिंग में से निकले हुए चिके, ये भी पावर ब्लो प्लाइन है माशाल्लाह। और स्प्लिट प्लाइन है। इसमें जो पेयरिंग है वो है बिलू 2 स्प्लिट प्लाइन का मेल है जो कि बिलू 2 है, साथ पावर ब्लो प्लाइन की फीमेल लगी हुई है। आपने माशाल्लाह ब्लू 2 की काफ़ी पेयरिंग की हुई है। जी बिल्कुल। और सर ये वाली पेयरिंग को आपने बॉक्स भी नहीं लगाया, इसके बारे में भाई बताइए। अभी ये पेयरिंग अभी तैयार हो रही है। सही, क्या है ये पेयरिंग? बिलू 2 का मेल है जी, और 7 क्रीमिनो की फीमेल है। सही। इसमें से चिक आएंगे वो सारे जो बिलू बर्ड आएंगे वो सारे बिलू 2 स्प्लिट इनो होंगे। सही, मतलब यानी कि future working क्रीमिनो है की फ्यूचर जी जी।